नमस्कार दोस्तों, बाबा टूल्स में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं मैकेनिक ब्रांड में आईसी पॉलिश टूल। देखिए, ये हमारा ड्रिलिंग पेन होता है। ड्रिलिंग पेन का क्या वर्क होता है, जैसे आप कोई भी सीपीयू ड्रिल करना है तो इससे इजीली कर सकते हैं, या कोई भी जाली कट करनी है तो आप इससे कट कर सकते हैं। इसके साथ हम आपको बिट्स का सेट भी दे रहे हैं और एक चार्जिंग केबल भी दे रहे हैं जिससे आप इजीली चार्ज कर सकते हैं। इसका जो प्राइस है आपका 850 रुपीज़ है। 850 में आप इसे परचेज कर सकते हैं। साथ ही अगर आप मैकेनिक ब्रांड के कोई भी प्रोडक्ट होलसेल में चाहते हैं तो आप बाबा टूल से परचेज कर सकते हैं। ऑफलाइन भी परचेज कर सकते हैं, ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। जैसे आपको कंफर्ट होता है वैसे परचेज कर सकते हैं।